Good morning, dear students. Welcome to Jatin Academy. Today in this class we will start chapter 9. A strange startling sound from the novel The Coral Island. So let's get started. शार्क के साथ इस खतरनाक एनकाउंटर के बाद हम सभी परेशान थे। हम सुबह तैरने नहीं जा सकते थे, बल्कि हमें कम पानी में नहाना पड़ता था। हमें सुंदर में गोता लगाना भी बंद करना पड़ा, जिसका हम बहुत आनंद ले रहे थे। हमें शालो पानी की छोटी मछलियों से भी संतोष करना पड़ता था। हम तीनों काफी उदास महसूस कर रहे थे। हम अब एक अल्टरनेटिव के बारे में सोचने लगे। यह चट्टानों के बीच एक पूल का पता लगाना था। हमने इसकी खोज शुरू की और पाया कि यह हमारे कैंप से 10 मिनट से अधिक की पैदल दूरी पर नहीं है। यह एक छोटे से खाई के आकार में था। शार्क से कोई खतरा नहीं था क्योंकि पानी काफी गहरा नहीं था। यह हमारा वाटर गार्डन था। नीचे देखने के लिए पानी काफी साफ था। चट्टान का एक किनारा था, हमारा डाइविंग बोर्ड, जिससे हम डाइव लगा सकते थे और जिस पर पीटरकिन बैठ सकते थे और हमें दो महान सफेद समुद्री राक्षस के रूप में देख सकते थे। हमने विभिन्न प्रकार की मछलियों और विशेष रूप से कोरल एनिमल्स के बारे में सीखा, जिन्होंने पैसिफिक ओशन में कई आइलैंड्स का निर्माण करने के लिए लगातार काम किया। हमारे मन से डर निकल गया। अब हमने इस बारे में चर्चा की कि आइलैंड के चारों ओर कैसे यात्रा की जाए। इसके दो कारण थे। पहला, यह पता लगाना कि क्या हमें अपने लिए कुछ सूटेबल मिल सकता है, और दूसरा, हमारे रहने के लिए अधिक सूटेबल स्थान का पता लगाना। हालांकि हम अपने टेंट के शौकीन थे, लेकिन एक बेहतर जगह अधिक सुविधाजनक हो सकती थी। लंबी चर्चा के बाद जैक ने कहा, हमें हथियार लेकर चलना चाहिए। कौन जानता है कि वहाँ कौन से खतरे मंडरा रहे हैं। उसने धनुष और बाण बनाने का निश्चय किया। अद्भुत, पीटरकिन चिल्लाया। तुम धनुष बनाओ जैक, और मैं कोशिश करूंगा तीर बनाने के लिए। अब तक हम सूर्यास्त के साथ ही सो जाते थे, क्योंकि हम अपने दिन भर के काम से थक जाते थे कि मछली पकड़ने और पानी के बगीचे में गोता लगाने के बीच क्या होता है। लेकिन उस दिन जैक ने आग की रोशनी में काम करने की इच्छा जताई। वह तीर और धनुष का काम शुरू करना चाहता था, लेकिन इसमें समस्याएं हैं। गर्म जलवायु में आग की रोशनी बहुत अधिक गर्मी पैदा करेगी। तभी जैक को कुछ याद आया। उन्होंने कहा, एक सर्टेन नट होता है जिसे कैंडलेंट कहा जाता है। यह यहाँ बढ़ता है, मुझे पता है। तुमने इसे इतने लंबे समय तक इस्तेमाल क्यों नहीं किया? पीटरकिन जानना चाहता था। मुझे अभी तक पेड़ नहीं मिला है। इसके अलावा मैं भूल गया हूँ कि पेड़ कैसा दिखता है। हमने तय किया कि जैक को धनुष और तीर, पीटरकिन को भाला और मुझे गुलेल बनाना चाहिए। जब हम काम में व्यस्त थे, हम एक दूर लेकिन भयानक चीख से चौंक गए। भागते हुए हम समुद्र तट की ओर बढ़े। हमने इसे फिर से सुना। हम चांदनी में सब कुछ देख सकते थे, लेकिन कुछ भी असामान्य नहीं देख सकते थे। क्या है वह? पीटरकिन फुसफुसाया। मैंने वह आवाज 2 बार पहले भी सुनी है, लेकिन उतनी तेज नहीं जितनी आज रात है। मैंने आपको डराने के लिए कुछ नहीं कहा, जैक ने कहा। क्या आप भूतों में विश्वास करते हैं, राल्फ? पीटरकिन ने कहा। नहीं, निश्चित रूप से नहीं, मैंने उत्तर दिया। लेकिन आवाज मुझे थोड़ा अनकंफर्टेबल कर देती है। जैक ने हमें वापस जाने और सोने के लिए कहा। अगली सुबह नाश्ते के बाद हमने अपने हथियारों की जांच की। जैक ने धनुष और 2 तीर बनाए थे। पीटरकिन ने अपने भाले में एक लोहे को जोड़ लिया था। मेरी गुलेल भी तैयार थी। लेकिन जब हमने उन्हें आजमाया, तो जैक की इच्छा के अनुसार हमने पाया कि न तो हम उनका इस्तेमाल करने में निपुण थे और न ही हथियार सही थे। हमने पूरे दिन अपने हथियारों के साथ अभ्यास करने का फैसला किया। जैक ने हमसे सुबह से शाम तक काम करवाया।
उस रात जब हम सोने गए तो हम थके हुए थे लेकिन बहुत संतुष्ट थे।